होता है ना, शहद से कफ दूर होता है। शहद बहुत उपयोगी, सर्दी में तो बहुत उपयोगी, सर्दी में वैसे भी लेना चाहिए, अच्छा रहता है। एक तो शहद, दूसरा सीतोपलादी चूर्ण। सीतोपलादी चूर्ण जो है ये आपको मिल जाएगी। सीतोपलादी चूर्ण, अदरक का रस, फिटकरी का फूला। फिटकरी समझते हैं आप? फिटकरी बहुत अच्छी होती है, दिखती मिश्री जैसी है, और उसको आप पानी में डाल दें तो सारा कचरा नीचे जमा देती है, यानी पानी को साफ कर देती है। ये सब देसी इलाज है। फिटकरी खुद ही एक बड़ा फिल्टर है, पानी को फिल्टर करती है। उस फिटकरी का फूला बना लें, अब उसको थोड़ा गर्म करेंगे तो उसका फूला बन जाएगा और फिर वो चूर्ण जैसा हो जाएगा। तो चाहो तो आप सीतोपलादी चूर्ण उसके साथ ही थोड़ा फूला मिला लें एक ही डिब्बे में, और अलग भी रख सकते हैं। लेकिन ज़्यादा फिटकरी के फूले को आपको उसमें खाते वक्त मिलाना नहीं है, कम कम मिलाना, क्योंकि बहुत ज़्यादा अगर मिला देंगे तो वो तो अंदर से फाड़ देती है, बहुत तेज होती है। थोड़ा मिलाएं। सीतोपलादी चूर्ण भले एक चम्मच ले लें और थोड़ा सा फिटकरी का फूला मिला लें। अदरक का रस अगर है तो अदरक का रस, आप अदरक तो घर में होती है, उसका रस निकाल लें, वो भी मिला लें, और फिर शहद और मिला लें, क्योंकि शहद मीठा भी रहेगा तो अच्छा लगेगा टेस्ट, और जुकाम ये कफ जो है उसको भी दूर करता है शहद। शहद थोड़ा मिला के उसको ऐसे मिला के चाट लें। इससे खांसी अगर है आपको, वायरल हो जाती है अभी सर्दी में, ठीक हो जाएगी। 3-4 दिन इसको लें। एक गुड़ बहुत अच्छा रहता है, कफ के लिए गुड़ बड़ा अच्छा है। शक्कर नहीं, गुड़। गुड़ भी पुराना गुड़। आप जितना वाइट गुड़ देखेंगे उसका सूरत अच्छी देखेंगे, और अच्छी सूरत देख करके खरीदेंगे तो चीज गलत खरीद रहे हैं आप। अरे गुड़ खाने का है, उसको देखना क्या, उसको आप उसको सुंदरता देख रहे हैं, वो सुंदरता तो उसकी बना रखी है। बाजार में तो सब मिलावटी मिलता है, शुद्ध चीज कहाँ है? पाउडर तक मिला देते हैं, ये वॉशिंग पाउडर मिला के बना देते हैं। इसलिए सफेद गुड़ देख के मत लाना, काला काला दिखता पुराना पुराना, वो गुड़ बहुत अच्छा रहता है, उससे भी कफ दूर होता है। ठंडा पानी नहीं पीना है।